हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज सबसे पहले उठी तो देखा क्या इसी को बहुत ज़्यादा कफ कोल्ड हो रहा था। तो फिर मैंने सबसे पहले इसे स्टीम दी जिससे इसे थोड़ा सा आराम आ जाए। फिर उसके बाद अपना घर के काम ख़त्म किए और पूजा की। पूजा करने के बाद मैंने सोचा इसे आज थोड़ी सी चाय देती हूँ अदरक डाल के, जिससे कि थोड़ा सा इसे रिलैक्स फील हो, क्योंकि ये दूध पीती है, खाती कुछ नहीं है अभी ऐसा। तो मैंने अदरक डाल के, लेकिन इधर क्या देखा, मेरा दूध सारा बाहर निकल गया था चाय के साथ साथ। मैंने ध्यान नहीं दिया, और जिस दिन सोचती हूँ कि जल्दी जल्दी काम करूँ उस दिन और कुछ गड़बड़ हो ही जाती है, मेरा बहुत फैल जाता है। फिर मैंने वो साफ करके इसी को दूध बिस्किट दिए। फिर मैंने सोचा कि दवाई नहीं थी मेरे पास, कि थोड़ा सा अदरक घिस के इसका रस निकाल के शहद में डाल के मैं दे दो तो बच्चे को आराम पड़ जाता है। तो मैंने लिया थोड़ा सा शहद, और इसे सीधा गैस पे गर्म नहीं करते हैं शहद को, उससे इतनी जल्दी आराम नहीं होता है। तो मैं थोड़ा सा गर्म पानी कर लेती हूँ, फिर उसके अंदर कटोरी रखती हूँ तो शहद मेरा थोड़ा मेल्ट हो जाता है। और ये बच्चे को देने से उसको खांसी बहुत जल्दी सही होती है। तो आज मैंने इसी के लिए बनाया ये होम मेड। फिर मैंने कोरियर मंगाया था अपने लिए, कुछ सेट्स मंगाए थे कल करवा चौथ पे पहनने के लिए। आप मुझे कमेंट्स करके बताना मेरे सेट्स कैसे लग रहे हैं। फिर मैं इन सब चीज़ों को एक जगह रख लूँगी, जिससे कल मुझे बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा रेडी होने में। और हेयर एसेसरीज सब निकाल के मैं एक जगह रख देती हूँ जो मैं यूज करूँगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बाय बाय फ्रेंड्स।